इतने दिन बाद कैसे आना हुआ बुड्ढे? हम 1 महीने के लिए तुम्हारे बीबी और बच्चों को लेके जा रहे हैं। तुम्हारे मालिक से बात कर ली है हमने। साले बुड्ढे बहुत प्यार आ रहा है, कभी 1 रुपया तो देते नहीं हो बच्चों को। दिल तो कर रहा है तमाचा मारते, लेकिन अभी बता रहे तुम दोनों लोगों को। बुड्ढे साले आज तुझको कंगाल कर देंगे। बस ये नोट निकला एक बार, साला कहाँ फंसा है ये, नीचे देखता हूँ। हटिए हटिए, मैं निकालती हूँ। ऐसे पकड़िए और ऐसे खींच लिए। किससे पूछ के जाने की इजाजत दी? अरे उनका भी दिल है, ले जाने दो यार। साले गली के खुजली वाले कुत्ते, मैंने घर में सीसीटीवी लगवा रखा है। ये लीजिए पैसे, आप बिल्लू को संभाल लीजिएगा। 2 बच्चों को बेचने की डील हो चुकी। अच्छा, अभी बिल्लू जी को बताता हूँ। ये तमाचा खाओ बुड्ढे का तो गेम खत्म आज।